कफ सिरप कंपनी मालिक गिरफ। हाँ आज्ञा, मध्य प्रदेश रे कोल्ड्रिफ कफ सिरप जोगु 21 जन शिशुंकर मृत्यु घटना रे आसीची बड़ खबर। कफ सिरप निर्माता कंपनी सीसान फार्मार मालिक एस रंगनाथन को चेन्नई गिरफ करिछि मध्य प्रदेश पुलिस। रंगनाथन को हेफाजत रे नै पचरा उचरा जारी रही। पुलिस तांको कोर्ट रे हाजर करी रिमांड रे आनिबा पई आवेदन करिवो। एई घटना परे मध्य प्रदेश, पंजाब और राजस्थान रे एई सिरप उपरे प्रतिबंधक लागिछि। तदंत एबे भी जारी रही। कंपनी और प्रेस्क्राइबर डाक्टर विरुद्ध रे मामला रुजु होईछि।